बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोइन अख्तर है। मैं बेसिकली गुजर ख़ान से बिलोंग करता हूँ। रैश मेरी पिंडी में है। तो मैं बड़े डॉक्टर्स के पास गया हूँ। मुझे शाटीका का पेन था और बैक कमर का, ठीक है, L4 L5 में सख्त पेन था, सख्त प्रॉब्लम थी मेरी डिस्क में। तो डॉक्टर्स के पास गया, काफ़ी इलाज वगैरह करवाया, आगे पीछे से मेडिसन का, इसका मेडिसन, मैं ये बात बता दूं आपको कि मेडिसन कोई इलाज नहीं है इसका, ठीक है। वक्ती तौर पे मतलब मैं फील करता, गोली खाता था, मतलब इंजेक्शन लगाए, गोली खाई, सब कुछ किया, वक्ती तौर पे मैं कहता था कि ठीक हो गया हूँ, ख़त्म। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मुझे फिर यहाँ पे आया हूँ। आमिर शहजाद साहब हैं, बहुत अच्छे डॉक्टर्स हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, मतलब अब मैं, मेरे तकरीबन आज सेशन कंप्लीट हो गए हैं। 6 सेशन में ये मतलब हाथों की मदद से ये इलाज करते हैं। तो मैं आज बेहतर फ़ील कर रहा हूँ, बल्कि मैं 100 में से 100% मैं बेहतर फ़ील कर रहा हूँ, ठीक है। पहले मैं झुक के चलता था, अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह मतलब बेहतरीन, अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्र अल्लाह का करता हूँ कि बहुत बेहतर है। मैं इसलिए कहता हूँ कि आप भी, इसका डॉक्टर का कोई नहीं है कॉन्सेप्ट, आएँ यहाँ पे। आमिर शहजाद साहब हैं, रावलपिंडी में बैठे हुए हैं, ये पेशावर रोड पे, बहुत अच्छे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि जिसको भी प्रॉब्लम है, आपके प्यारों को जिसको भी प्रॉब्लम है, यहाँ आके इनसे शेयर करें, इनसे मिलें, ये आपको बेहतर हाल बताएंगे, इंशाल्लाह निकाल के दें। थैंक यू सर।